भाई क्या आपने कभी सोचा कि एसी का टेम्परेचर 16 डिग्री सेल्सियस से नीचे क्यों नहीं होता? मतलब ये तो है ही ठंडा करने के लिए ना, तो 16 डिग्री सेल्सियस से नीचे भी तो टेम्परेचर होना चाहिए। तो देखो, वैसे तो ये कहा जाता है कि 16 डिग्री सेल्सियस से नीचे टेम्परेचर इंसान की हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता और एनवायरनमेंट के लिए भी सही नहीं होता। पर छोड़ो, ये सब बकवास की बातें हैं। अब देखो, अगर एसी में 16 डिग्री सेल्सियस से नीचे टेम्परेचर होगा तो इसमें बर्फ जम जाएगी और ये खराब हो जाएगा। इसीलिए एसी में 16 डिग्री सेल्सियस से नीचे टेम्परेचर नहीं होता। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।